मैगी मैकफानी मशहूर कार्टून डांसर है। अमेरिका में भरस्टेज शोज करती है। इसी सिलसिले में बीते 18 मई को बोस्टन पहुंची थी, लेकिन जब बोस्टन से सियासत जाने के लिए फ्लाइट लेने हो गई थी तो उनके साथ कुछ ऐसी वारदात हुई कि ऑनलाइन सनसनी बन गई। डेली मेल की रिपोर्ट के मुताबिक जेट ब्लू एयरलाइंस के क्रू ने कहते हैं कि मैकमनी को हवाई जहाज में नहीं घुसने दिया क्योंकि उनके बहुत छोटे कपड़े थे। कपड़े बदलने पड़ेंगे। मजबूरन मैकमनी को दूसरे टर्मिनल में आपापी में कपड़े खरीदकर बदलने पड़े और तब जाकर हवाई जहाज ने सफर करने की इजाजत दी। मीडिया ने जब इस खबर को मैकमनी से जानकारी चाही तो उन्होंने इस बात पर तसल्ली दी। मैकमनी ने बताया कि इस घटना से सभी ठीक पहले उन्हें अपने कपड़ों में न्यूयॉर्क से बोस्टन आई थी और किसी ने उन्हें रोक दिया था, लेकिन जब बोस्टन से सियाटल जाने के लिए उन्होंने साथ क्रूएलन ली तब ऐसा बर्ताव हुआ। कार्टून डांसर के साथ हुई घटना को उनके दोस्त मौली ने बदसलूकी करार देते हुए फेसबुक पर तस्वीरें पोस्ट कर डाली। बॉस मैकफिन ने चिंता जताई कि जागो तक मोजे और शॉर्ट्स पहने हुए थे। मोदी ने अपनी पोस्ट में सेक्सुअलिज्म और महिला की आज़ादी जैसे मुद्दों का हवाला उठाया है। PM News 24 की रिपोर्ट।